गाइस डॉग से ज्यादा लॉयल जानवर शायद ही कोई होगा और इसलिए अपने डॉग को कोई भी बुरी चीज नहीं सिखानी चाहिए, वरना आपका हाल इस आदमी के जैसा हो सकता है जिसने अपने डॉग को लोगों पे ईंट फेंकना सिखाया था, और वो भी तब जब वो आपकी डोरबेल बजाएगा। और इसी वजह से डिलीवरी बॉय, मेलमैन और गेस्ट कई बार इंजर्ड हुए और कई लोगों को घातक इंजरीज भी हुई। और उसकी वजह से जब उसके पड़ोसी को चोट लगी तो इन्होंने पुलिस में कंप्लेंट कर दी और इस डॉग का मालिक फिलहाल जेल में है, अपने डॉग को इस तरह से ट्रेन करने की वजह से। गाइस अगर फैक्ट पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए।